तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब रोल बनता है तो क्या क्या चीज़ चाहिए। यहाँ पर देख सकते हो कि रोल रोलर है हमारे पास और बाकी कुछ मशीनें हैं जो रोल बनाने के लिए काम आती है, जैसे कि डामर लगाने के लिए काम आती है। ये देख सकते हो, ये मशीन डामर लगाने के लिए काम आती है और ये मशीन डामर को बिल्कुल रोड जैसा बनाने के लिए, फिट करने के लिए बहुत ज़रूरी काम आती है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि दोनों ही मशीन आज मैं आपको बता